फायर मेरा मीटर इनका पूरा 360 डिग्री है। ओ भैया गुड सवांदी। सो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, दिस इज शराज एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल शराज अफरीदी स्टंट्स। तो अभी मैं एक्चुअली गाड़ी बुलेट लेने वाला था, बेटे मोच कर दी तो दो गाड़ी कई को बोल के एक्चुअली हम ना यहाँ पे KTM शोरूम जा रहे। ओए फायर मेरा बहुत हेवी ड्राइवर है, फिर उनके साथ ज़रा देख के रहना पड़ता। एम ले सर फोन प्लीज, मीटर इनका पूरा 360 डिग्री है। तो अपन कहाँ थे? हाँ, पुराना शोरूम आप लोगों को बता दूं KTM का, अभी वो शिफ्ट हो गया थोड़ी आगे, मतलब एक शायद आई थिंक हार्डली 400 या 500 मीटर्स पे शिफ्ट हुआ। तो रिनोवेशन अपने डिनो भाई कर रहे। चल रे भाई। ओ भैया गुड्डे सवांदी। हाँ डिस्क ब्रेक कहाँ है? ये है अपना क्या बोलते हैं, रसूलपुरा मेट्रो स्टेशन। रसूलपुरा मेट्रो स्टेशन उतरते कि यहाँ पे अपने को था ये पुराना शोरूम, दिस वॉज द ओल्ड KTM शोरूम। पूरा बोर्ड होर्डिंग सब निकाल दिया उस पर का। तो अभी कहाँ पे शिफ्ट हो आप लोग देख लो, सीधा जाओ सीधा जाओ सीधा जाओ। यहाँ पे शॉपर स्टॉप है, उसके बिल्कुल बगल में बजाज शोरूम है, उसके ऊपर शिफ्ट हुआ बोल के कल डिनो भाई बताए थे। लेट्स गो एंड लेट्स सी। आई थिंक अपन लेट है काफ़ी, इनॉग्रेशन हो गया होगा, डिनो भाई रिबिन कट कर दिए होंगे, वैसे ही दिख रहा मेरे को तो। ओए पुलिस वाले देख के, किल्ली किंज बनी शॉपर स्टॉप जाना है, ऊपर से नहीं जाना, कभी भी ट्रैफिक रहती नीचे से जाना। देखो ऊपर, जब बोले तो एयरपोर्ट खुला था बोल के ऊपर से जाते थे भाई। अरे रे एक्चुअली मेरे को भी लेट कहीं को भी बोले तो मैं ऊपर में था, फ़ोन स्विच ऑफ हो गया मेरा, अलार्म बज के पाप बेचारा फ़ोन ही मर गया, तो उस वजह से लेट हो गया। उठे तक लेट हो गया। अब आया जल्दी घर को, बट कितना भी करो इन्हें लेट आया। नीचे रेडी बैठे हुआ था मैं, बंदा लेट आया। तो ये प्रकाश नगर मेट्रो स्टेशन है, यहीं पे शॉपर स्टॉप है, इसके बिल्कुल बाजू में बताया मेरे को। इधर बजाज शोरूम है ना, HDFC बैंक ये है, उसके ऑपोजिट बोले ये शॉपर स्टॉप है। हाँ तो ये है नया KTM शोरूम। अभी KTM का बोर्ड लग रहा है, वाओ सुपर। सर यूटर्न पैराडाइज की बिरयानी खिला रहे लंच में सर। नीके బిర్యానీ తినిపిస్తున్నావా? నిన్న మమ్మీ బర్త్డే చేసుకున్నావు। ओए पानी गिर रहा है इधर, कैसा जाना ऊपर? ऊपर जाके देखेंगे कौन कौन क्या क्या उस पर है। डिनो भाई है नहीं है, देखेंगे। केक कटिंग इनॉग्रेशन मेरे ख्याल से हो गया, रिबन कट। First of all, I am hugely grateful. I've driven the 200 and the 390, and KTM has always revolutionized performance motorcycles here in India. So this is the new address for all the thrill and intensity and all the fun that we have on offer in the days to come. So cheers to the biking brotherhood. Let's 3, 2, 1.
The cake looks yummy and orange, drenched in orange. That kind of defines KTM and the orange brigade. So, once again, really thrilled to announce that Ktm Begumpet has moved to a new location right next to Shoppers Town, right above Bajaj Showroom. So, feel free to visit and experience all the adrenaline that the new chapter of Ktm unfolds right here in the new location. So now let's not waste any more time. तो हो गया, अभी अपन यहाँ से निकल रहे समझो जाने के वास्ते। तो डिनो भाई भी सामने जा रहे हैं, अपन भी जा रहे हैं उनके पीछे। और हो गया आज का जो भी था इनॉग्रेशन वगैरह सब डिनो भाई कर दिए। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा दिखाऊंगा। अगर वीडियो अच्छा दिखे तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और कमेंट करके बताओ और कौन से इस पे वीडियोज़ बनाओ। और जब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, जय हिंद।